ठीक है, मैं चलता हूँ। मेरे बाग में कोई नहीं है रखवाली करने के लिए। ठीक है कालू कौवे, तुम जा सकते हो। फिर मुझे जब जरूरत पड़ेगी तुम्हारी, फिर मैं तुम्हें बुला लूंगी। ठीक है टूनी चिड़िया, मैं चलता हूँ। आप अपना ख्याल रखिएगा। कालू कौवा उड़ के अपने बाग में चला जाता है। इधर मानो चिड़िया सेब चुराकर एक दरख्त पे बैठी थी। वो कालू कौवे को बाग में जाते हुए देख रही होती है। वो उड़कर अपने घर पहुंच जाती है। फिर टूनी चिड़िया कहती है,